हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय जगन्नाथ। आप सब कैसे? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो मेरे एक नए वीडियो में आप सबको स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज मेरे खाने में क्या है देखते हैं। ये पानी भात, हरी मिर्च और सहजन पत्ती की सब्जी और कुंदरी आलू का फ्राई। तो चलिए खाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे चैनल में जो नए हैं प्लीज़ एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए खाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा नमक पानी में। मिर्च चना। कुंदरू आलू का फ्राई बहुत अच्छा बना है। सहजन का पत्ते की सब्जी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, मुझे बहुत पसंद है। मिर्च आलू
देखिए दोस्तों, मैंने तो खाना खा ली। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू। तो रखते हैं, एक और नए वीडियो में आएंगे। बाय बाय।